पति। मैं आज मेरे टेरेस पे बहुत सारे क्यूट से और इतने यूनिक से पीकॉक्स आए हैं। मुझे लगता है एक हस्बैंड है जिसका और कुछ वाइफ है, जिसके वो ऐसे पंख है ना, वो हस्बैंड है। जिसके ऐसे जो बैठे पंख ऐसे करके, ये हस्बैंड है। और उसके जो जिनके पास पंख नहीं है ना, वो वाइफ है। अलग ही यहाँ पे मेथड चल रहा है। ये वाइफ सुंदर होती है तो यहाँ पे, हाँ, ये क्या कहते हैं, हस्बैंड सुंदर हैं पीकॉक के और मुझे लगता है ये वाइफ ना छोटी कन्वर्जन है। और मतलब जब मैं नहीं थी जब ये वीडियो रिकॉर्ड हुई है, मैंने सब मिस कर दिया। तो और फिर एंड वन मोर थिंग दैट्स सो इम्पोर्टेंट, आप प्लीज यू सब लाइक मी एंड फॉलो मी एंड शेयर और ऑल्सो कमेंट in my YouTube channel. The name of my YouTube channel is Parite, and also in Instagram.